बुलडोजर साले बहुत टोचन टोचन करता है। चल आज तेरी रेल बनाऊंगा। देखना बेटे मेरी रेल बनाने के चक्कर में तेरे लिए ट्रॉली ना बुलानी पड़ जाए। अबे साले जरा औकात में रह के बात कर, बड़े टायर लगा कर ज्यादा उड़ मत। अबे साले जरा औकात में रह के बात कर, वरना ऐसी रेल बनाऊंगा कि फिर टोचन के टोचन का नाम लेना भी भूल जाएगा। अबे साले तू क्या, तेरा पूरा खानदान भी जाए फिर भी मेरी रेल नहीं बना सकता। अबे साले खानदान तक पहुंचेगा तो ये ले। बेटी चोद के क्यों अपनी मौत दावत दे रहा है?